के स्पीकर से कुछ आवाज़ नहीं आता है, कैसे उसको हम ठीक करेंगे? बहुत ही आसानी तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। ये आपको हमेशा काम देगा जीवन में। कभी भी ऐसा दिक्कत हो जाए ना, कोई स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है, काम नहीं कर रहा है, या कुछ आप वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो में भी काम नहीं कर रहा है, तो घबराने की जरूरत नहीं है। जो इस वीडियो को देख रहे हैं लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इंस्टा पे देख रहे हैं तो फॉलो कर दीजिएगा। और देखिए आपको ना ये एप्लीकेशन चाहिए होगा। ये एप्लीकेशन बिल्कुल फ्री में मैं आपको बताता हूँ कैसे डाउनलोड करना है। इसको ओपन करके ना स्पीकर पे दे दो। सच में मुझे पता है आप इस चीज़ के लिए घंटों परेशान हुए होंगे, आपका ये सेकेंड में ठीक हो गया। स्पीकर पे दे दो, फिर इसको आप चलाओ, स्पीकर चला दो या रीसेट कर दो, परफेक्ट तरीके से आपका काम करने लग जाएगा। और फिर अपने कोई वीडियो चलाओगे, जैसी ये देखिए परफेक्ट काम कर रहा है। तो एग्जैक्टली उसी तरीके से ना ये काम करता है। अब भाई क्या करें, इसको कैसे डाउनलोड करेंगे? कोई दिक्कत नहीं, आपको बताता हूँ। सबupdate.com सर्च कर लीजिएगा गूगल में इसी तरीके से, या क्रोम ब्राउज़र पे। फिर वेबसाइट के अंदर जाना है आपको। वेबसाइट के अंदर जाएंगे ना, भाई क्या हुआ, ओपन नहीं हो रहा है। हाँ, वेबसाइट में देखिए लोड हो रहा है। वेबसाइट के अंदर जाने के बाद ये देखेंगे वेबसाइट ओपन होगा। वेबसाइट ओपन होने के बाद जो है ना, अगर ऐड वगैरह आता है, यहाँ पे सर्च करेंगे हेडफोन सर्च करेंगे, पोस्ट आ जाएगा। सी पोस्ट आ गया। पोस्ट पे यहाँ पे क्लिक करेंगे, हेडफोन या हेडफोन से सर्च करेंगे, उसी नीचे स्क्रॉल करेंगे, फ्री में यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। ये देखिए एप्लीकेशन यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। इस वीडियो को शेयर करिए, हर कोई जाने और अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कराएंगे। और हाँ, आपको स्पीकर मोड ना हमेशा यहाँ पे दिखेगा। अगर दिक्कत गलती से फिर से हेडफोन पे चला जाए, स्पीकर पे कर दीजिएगा, आप अपना काम कर सकते हो। परमानेंट सॉल्यूशन के लिए इसको क्लीन करवा लीजिएगा आराम से, जब टाइम मिले तब तक आप इससे काम चला सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद। कोई दिक्कत नहीं होगा, सब कुछ काम करेगा मस्त से। कौन सा मोबाइल में आपको दिक्कत होता है कमेंट में बताइएगा।